इतनी बड़ी बात मैं कैसे भूल गया। नमस्कार दोस्तों, आज है मेरा डेयरी फार्म शुरू करने का 34वां दिन। सुबह उठकर डेयरी का पूरा काम खत्म कर दिया। वीडियो के लिए स्क्रिप्ट लिखने से पहले अपने फोन में व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम खोल कर देखा। बड़े सारे भाइयों के मैसेज आए थे डेयरी फार्म में समस्याओं के रिलेटेड। सभी को सोल्यूशन तो मैंने बता दिया। फिर मुझे एकदम से याद आया कि मैंने अपनी फर्स्ट वीडियो में कहा था कि डेयरी फार्मिंग और वेटनरी के रिलेटेड नॉलेज की वीडियोस भी आपके साथ शेयर करूंगा, जो आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। अब जिस भाई का जैसा भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपके टॉपिक पे मिल जाएगी।